क्या आपने कभी ये सोचा है कि फूकने के बाद इतनी खांसी क्यों आती है? ये मैं सोचना कि ये मैं क्यों पूछ रहा हूँ। दरअसल हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी कि सांस की नलियां, ट्रेकिलिया और रेंकिया, न्यूक्लियस और छोटी छोटी बाल जैसी चीजें जिसे कि सीलिया कहते हैं, उन सब चीजों से ढकी होती है। म्यूकस हमारा सुपर हीरो है जो कि धूल, कीटाणु जैसी हानिकारक चीजों को फंसाता है। सीलिया उन चीजों को बाहर निकाल देती है। लेकिन जब कोई इंसान फूकता है हजारों खतरनाक केमिकल वो अपने शरीर के अंदर ले लेता है। ये केमिकल या तो हमारे सीलिया को खत्म कर देते हैं या फिर अधमरा कर देते हैं। नतीजा ये हानिकारक चीजें हमारे शरीर के अंदर फंसी रह जाती है और उन चीजों को बाहर निकालने के लिए हमारा शरीर खांसी का हल्ला मचा देता है। आप कमेंट करके बताना है क्या आपने कभी ऐसी चीज फूकी है।